हम लोग आकर बेंच पर बैठ जा गया, दोपहरिया का समय था, बेंच पर बैठ जा गया, पूरा गुस्सा हो, भैया गुस्सा आ गया। तुम्हारा माता जी का रूप नहीं था, मित्र का रूप था। माता जी गुस्सा आ गए, भैया हम कही लगते उसे माता जी से नौकरी मांगे। जब नौकरी रहे भाई कुछ झंझट ना रहे, जब नौकरी रही तो कौन दिक्कत ना रहे। जो नौकरी अगर नौकरी रहता ट्रेन में लाद कर जाए नहीं पड़त, झंझट तो ना झेले पड़त। आप कहा वही गुस्सा हो गया, पूरा खपा एकदम हमारे भैया जी में इतना मतलब इतना गुस्सा हो गया। वो भैया उधर मुकर मेरा उधर मुकर गया, लगा अब बनवा नहीं करेगा। आप क्या था भैया के एक था कि माता जी नौकरी देते हैं, आप नौकरी मांगे। भैया जी कहते कि माता जी अपन बात माने नहीं। भैया जी मित्र रूप में हमसे कहते कि भैया जी अपन बात माता जी माने नहीं, आप सोचवा नहीं बनाला, आप सोचवा नहीं करते हैं, आप मांगिए माता जी सबको नौकरी देते हैं, काम का झंझट मिल जाए। और नौकरी को सूखा दाढ़ी गया लेकिन घाटा में बनाए जब मिली तो अच्छा रहे। एक था